आज मेरे पास होंडा शाइन का इंजन है। ब्लॉक पिस्टन नया है, वॉल नए है, कनेक्टिंग रॉड बेरिंग नए है, पेज की पूरी असेंबली नहीं है। तभी दोस्तों ये 10 दिन के बाद इंजन खोलना पड़ा। उसका रीजन खाली है, ये पूरा इंजन खुलने के बाद जिसने जोड़ा था उसने एक क्लीन ही नहीं करवाया। इंजन का पूरा ऑयल ये बेसमेंट में रहता है। पूरा ऑयल की चेन का मेन सबसे पार्ट यही है। अगर जाली में कचरा है तो ऑयल ऊपर नहीं आएगा और ऑयल पंप से आगे ऑयल नहीं जाएगा। तो मैं आपको क्लीन करके दिखाता हूँ।